अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद इकबाल और आपको खुशामदीद कहता हूं परफेक्ट क्योर उर्दू में। आज भी एक ज़बरदस्त सी और नई रेमेडी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज जो रेमेडी हम बनाने वाले हैं ये है जी बलगमी खांसी के लिए, यानी खांसते वक्त आपको खांसी के साथ सीने से बलगम अगर आता है तो उसके लिए रेमेडी नहायत ही मुजर्रब और मौसर है। तो इस रेमेडी को आपने बनाना कैसे है, उसके लिए किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी वो मैं आपको बता देता हूँ। हमारे पास इसके लिए दो चीज़ें रिक्वायर्ड हैं। पहली चीज़ जो ये हमारे सामने मौजूद है ये है जी फिलफिल दराज। फिलफिल दराज को आप करीब से देख सकते हैं। ये बेसिकली अरबी में फिलफिल कहते हैं मिर्च को। तो ये काली मिर्च की शक्ल की होती है लेकिन थोड़ी सी लंबी होती है, इसलिए इसको फिलफिल दराज कहते हैं। और दूसरी चीज़ जो इसके लिए रिक्वायर्ड है ये है जी कलौंजी। तो इन दो चीज़ों की मदद से आज की रेमेडी हम आपके लिए बनाएंगे। तो इस रेमेडी को आपने बनाना कैसे है उसकी तरकीब की तरफ चलते हैं। हमने लेनी है 25 ग्राम फिलफिल दराज, 25 ग्राम आप लेंगे फिलफिल दराज, 10 ग्राम आप लेंगे कलौंजी। 25 ग्राम आप लेंगे फिलफिल दराज, 10 ग्राम आप लेंगे कलौंजी, और इन दोनों को ग्राइंडर में डालकर आप पीस लेंगे और इस तरह की एक सफ़ूफ और पक्की तैयार हो जाएगी आपके पास। तो इसको इस्तेमाल कैसे करना है, आपने 1 ग्राम खुराक इसकी लेनी है। 1 ग्राम से मुराद ये है कि 1/4 ये तकरीबन टीस्पून, ये इतना आप 1 ग्राम आप तुलवा भी सकते हैं और अंदाज़े के साथ ये आप ले भी सकते हैं। ये तकरीबन 1/4 टीस्पून बनेगी 1 ग्राम खुराक। तो ये आपने सुबह, दोपहर और शाम आपने लेनी है पानी के साथ। तो इसके इस्तेमाल से आपकी बलगमी खांसी का इंशाल्लाह बिल्कुल ख़ात्मा हो जाएगा और आप के सीने से जो बलगम होगी वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और अपने आप को आप बिल्कुल फ़्रेश महसूस करेंगे। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ ये सिंपल सी आज की रेमेडी आपको पसंद आई होगी। वो दोस्त जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन पे क्लिक कर लें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन उनको बर वक्त मिल सके। इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेमेडी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।